Our topic is going on about the significant figures, and we have done what is the significant figures and the calculation involving in addition and subtraction. Now our next topic is calculation involving multiplication and division. Okay, so then if there is the multiplication, if two numbers are given to you and what will be the final result, then we obey certain rule if there is a multiplication and division is there. So you have to remember that result of multiplication and division should be the same number of significant figures as that of least precise terms. The final result should almost contains the same number of significant figures in which have the least precise terms, suppose, or we can say less value, because in the multiplication and division two values will be given to you, two numbers are will be given, ek ki value zyada hogi, dusre ki kam ho sakti hai. Okay, to hamara jo significant figures hai wo kaun sa hoga, usme how many significant will be there, jiski jo value hai wo kya ho, less ho. I am taking an example. For example, it is given to you, we will understand 3, 2, 7 and there is a multiplication upon 2.8. There is the two values is given, 4.327 is multiplied by 2.8. It is the 4, this one is the 2.8. So, how many significant will be there in the final result? Final result mein kitne significant honge? ये ध्यान में रखना, यू हैव टू रिमेंबर विच हैव द लीस्ट प्रिसाइज टर्म, जिसकी वैल्यू कम है. अब वैल्यू कम किसकी है, ये वैल्यू कम है, इट इज 2.8, ये वैल्यू कितनी है 4.3 इज देयर. सो हाउ मेनी सिग्निफिकेंट इन द लीस्ट वैल्यू, ये आपकी दिस वैल्यू इज द लेस वैल्यू. तो वी हैव टू सी द लीस्ट प्रिसाइज टर्म, इट मीन्स विच हैव द लीस्ट लेस वैल्यू. तो हाउ मेनी सिग्निफिकेंट, 1, 2. There is the two significant in this value, there is the two significant. So our final result, there should be how many significant, there should be two significant will be there. So what will be the, if we multiply actual value is comes 12.1156. if we multiply it, then the values comes 12.1156 comes, but what will the reported product, how many significant will be there, how many there will be in the list value. We have two significant, so the final result must be how many significant, two significant. तो last वाले में भी हमारा result में भी कितने significant होने चाहिए, two significant होने चाहिए. So our result will be 12. I am taking the another example. Suppose I am taking an example of division. Suppose this is, it is given 0.46 divided by 15.734 is there. Okay, which have the least value, least precise term कौन से है, जिसकी value कम कौन सी है, 0.46 is the less value, and ये आपकी value कौन सी है, this value is the 15.734, this is the value. So how many significant in the least value, 1, 2 significant, 2 है. So the final result, in the final result there should be how many significant, there should be 2 significant will be there. So if we multiply, then actual value or result, we can say actual result will come 0.029236. okay, if we multiply the 0.46 by the 15.734, I have written the actual result, but reported means our final result, what will be the final result. Final result, how many significant should be there? 2 significant. How many significant should be there? 2 significant. So our answer 0.02. Is it correct or not? Kya ye sahi hai? How many significant is there?
बिकॉज अगर इफ ए वैल्यू स्टार्ट फ्रॉम द जीरो देन दीज जीरो आर नॉट सिग्निफिकेंट. अगर आपकी वैल्यू जीरो से स्टार्ट होती है देन दीज आर नॉट सिग्निफिकेंट. तो हाउ मेनी सिग्निफिकेंट? वन. इट मीन्स वट विल बी अवर आंसर? वट विल बी अवर आंसर? 0.0029 विल बी द आंसर. बिकॉज क्यों? क्योंकि जो इसके अंदर कितने सिग्निफिकेंट है, हाउ मेनी सिग्निफिकेंट? टू सिग्निफिकेंट इज देयर. तो वी हैव टू सी द लेस वैल्यू. जो लेस वैल्यू है उसमें कितने सिग्निफिकेंट है, तो द फाइनल रिजल्ट देयर शुड बी द सेम नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट. नेक्स्ट रूल इज देयर, इफ कैलकुलेशन इन्वॉल्विंग विद द एग्जैक्ट नंबर, अगर उसके अंदर क्या हो आपके एग्जैक्ट नंबर है, देन वट विल बी द रिजल्ट. ओके, तो नाउ वी विल डिस्कस अबाउट दैट कि वट विल बी द रिजल्ट इफ इफ देयर इज एग्जैक्ट नंबर. अगर आपके क्या है एग्जैक्ट नंबर है, तो सेकेंड इज रूल इज देयर, इफ द कैलकुलेशन इफ ए कैलकुलेशन इन्वॉल्व्स ए नंबर ऑफ स्टेप्स, ए नंबर ऑफ स्टेप्स, द रिजल्ट कंटेन द सेम नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स एज दैट ऑफ least precise number other than exact number, other than the exact number. अगर वहां पे आपके पास क्या है exact number भी है, तो आपका फिर भी हमें क्या देखना है, we have to leave this exact number. No need to consider the exact number. लेकिन the final result में क्या होगा, which have the least precise number. I am taking example so that it is clear to you. Suppose this calculation is given. 42.967 is multiplied by 0.02435 and divide by 0.34 into 4 is there. Okay. 4 is there. So how many significant will be there? Here is the 4 is the exact number. So leave it. 4 is the exact number. So leave it. When we leave it, then how many significant, which have the least precise or significant number? So how many significant? Here 1, 2 significant. Okay, how many significant? 1, 2, 3, 4 significant. 1, 2, 3, 4, 5 significant. So in the final result, leave it. No need to consider this one. But in the calculation, we will consider. जब भी calculation करोगे तो उसमें तो consider करेंगे. But in the final result में we will not consider. So its results come like this one: 0.769298. But it is the actual value or result and the reported result will be how many significant is there? 2 significant. So here will be also 2 significant. We have to take up to the 2 significant. So 0.7, will it come 6? Kya ye 6 aayega? But we have to obey here the rounding off. कौन सा रूल अप्लाई करना है? राउंडिंग ऑफ. इफ द वैल्यू, जहां तक आपने इसको क्या करना है, राउंडिंग ऑफ करना है. आफ्टर इट, इफ द नेक्स्ट नंबर इज मोर देन 5, अगर आपको क्या है 5 से ज्यादा है, तो क्या करते हैं, वी ऐड 1, हम 1 ऐड कर देते हैं. बिकॉज दिस वैल्यू इज द 9, सो आपने क्या ऐड करना है, यू हैव टू ऐड 1. तो सो इट्स बिकम 0.77. सो इट इज ऑल अबाउट आवर सिग्निफिकेंट फिगर्स. जितने भी ऑल द कैलकुलेशन वी हैव डन एंड इट इज ऑल अबाउट आवर सिग्निफिकेंट फिगर्स. नाउ आई एम टेकिंग, यू हैव टू रिमेंबर वन थिंग, दैट द सिग्निफिकेंट जो फिगर्स जो है, इट इज एप्लीकेबल ओनली फॉर नॉन इंटीग्रल्स
मेजर्ड क्वांटिटी। नॉन इंटीग्रल्स का मीनिंग ये होगा जो फ्रैक्शन के अंदर है या जिसकी फिक्स मेजरमेंट नहीं होती। इफ देयर इज द एग्जैक्ट नंबर, इफ आई एम सेइंग वन दर्जन बनाना, इट इज ए फिक्स नंबर, ओके, इट इज एग्जैक्ट नंबर, देन सिग्निफिकेंट फिगर्स जो है, इट इज दीज रूल्स आर नॉट एप्लीकेबल। इफ आई से वन दर्जन बनाना, ओके, और वन दर्जन एग, हाउ मेनी एग देयर विल बी, 12 eggs इज देयर, सो 12 इज ए एग्जैक्ट नंबर, 12 आपका क्या होगा, एक एग्जैक्ट नंबर है, देन द सिग्निफिकेंस रूल्स आर नॉट एप्लीकेबल। अगर एग्जैक्ट नंबर होगा तो उसके लिए हम एप्लीकेबल नहीं करेंगे। ये किसके लिए होता है आपका एप्लीकेबल, किसके लिए, नॉन इंटीग्रल फिजिकल क्वांटिटीज के लिए एप्लीकेबल होगा। 12 eggs अगर आपसे पूछे कि व्हाट इज द सिग्निफिकेंट, तो क्या होगा, इट इज इनफाइनाइट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट। इसके कितने होंगे, इन्फिनिट नंबर ऑफ, देयर विल बी इनफाइनाइट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट्स। तो इसके आपके कितने हो जाएंगे बेटे, इनफाइनाइट नंबर्स ऑफ सिग्निफिकेंट, इनफाइनाइट नंबर ऑफ SF, बिकॉज वी कैन राइट दिस वन लाइक दिस वन। 12 को आप क्या लिख सकते हो, हाउ मेनी जीरो यू कैन पुट हेयर। इफ वी पुट 12.0, इट मीन्स 1, 2, 3 सिग्निफिकेंट। इफ वी पुट 2 जीरो रखा तो 4 सिग्निफिकेंट, आपने 3 जीरो रख दिया, इट इज अगेन 12, ये तो 12 ही है, तो आपके 5 सिग्निफिकेंट हो गया, 6, 7, 8, 9, 10, कितने भी आप जीरो रखते जाइए, देन इट हैज द इनफाइनाइट नंबर्स ऑफ सिग्निफिकेंट। इफ द वैल्यू इज एग्जैक्ट, अगर वैल्यू आपकी एग्जैक्ट है, देन सिग्निफिकेंट हमेशा क्या होगा, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट विल बी देयर, यू हैव टू रिमेंबर इट। नाउ आई एम टेकिंग सम एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ, एक्सप्रेस द फॉलोइंग, क्वेश्चन वन इज देयर, हाउ मैनी सिग्निफिकेंट इन द फॉलोइंग, हाउ मैनी सिग्निफिकेंट इन द फॉलोइंग, सपोज फर्स्ट इज गिवन 6.005, ओके, सेकेंड इज गिवन 6.022×10^23, थर्ड इज गिवन 8×3×0, एंड फोर्थ इज गिवन 0.025, हाउ मेनी सिग्निफिकेंट इज देयर। इफ हमारा फर्स्ट रूल था, अगर आपका जीरो जो है, इफ इट इज बिटवीन टू नॉन जीरो डिजिट, अगर जीरो दो नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में है, देन इट्स बिकम सिग्निफिकेंट, जीरो क्या हो जाता है, सिग्निफिकेंट, तो हाउ मेनी, 1, 2, 3, 4, तो कितने हो गए, 4 सिग्निफिकेंट फिगर्स। इसमें देखिए कितने होंगे, ये भी जीरो है जो आपका, इट इज इन बिटवीन दीज टू, दो नॉन जीरो के बीच में है, ये 6 है, इधर 2 आपका, तो हाउ मेनी, इट्स जीरो, दिस जीरो इज आल्सो सिग्निफिकेंट, 1, 2, 3, 4, तो हाउ मेनी सिग्निफिकेंट, 4 सिग्निफिकेंट फिगर इज देयर। इसमें कितने होंगे, कितने हो सकते हैं उसके अंदर, ए नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट इज देयर, कितने हो सकते हैं, 8, हाउ मेनी सिग्निफिकेंट इज देयर, 8×2, वी कैन राइट 10^3, 1, 2, 3 लिखा, 8.0×10^3, वी कैन राइट 8.00×10^3, 8.000×10^3, तो देयर मे बी, इसमें कितने सिग्निफिकेंट है, 1 सिग्निफिकेंट इज देयर, इसमें कितने हैं, 1 and 2, 2 SF है, हाउ मेनी, 1, 2, 3, 3 SF है, हाउ मेनी, देयर इज 4 SF, 4 सिग्निफिकेंट इज देयर, सो देयर विल बी, दिस मेथड इज नोन एज साइंटिफिक नोटेशन, उसको आप क्या कहते हो, साइंटिफिक नोटेशन कहते हैं। तो अलग अलग सिग्निफिकेंट हो सकते हैं, इसमें कितने होंगे, इफ ए वैल्यू स्टार्ट फ्रॉम जीरो, अगर आपके कोई जीरो से शुरू होती है, ओके, देन इट इज नॉन सिग्निफिकेंट, जो जीरो जो होते हैं, दे बिकम्स नॉन सिग्निफिकेंट, सो ये भी सिग्निफिकेंट नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, हाउ मेनी सिग्निफिकेंट, 2 सिग्निफिकेंट इज देयर, सो why this we can calculate how many significant is there. Now I am taking the another question is there, express the following to 4 significant figure. Second question, express the following up to
टू फोर सिग्निफिकेंट फिगर, सम वैल्यूज विल बी गिवन एंड हमें उसको क्या कहां तक करना है, अप टू द फोर सिग्निफिकेंट फिगर्स तक आपने, वी हैव टू राउंडिंग ऑफ, हेयर वी विल ओबे द राउंडिंग ऑफ द रूल्स इज देयर, वी विल ओबे, सपोज दिस वन, फर्स्ट इज गिवन 6.45372, सेकेंड क्वेश्चन इज देयर, सेकेंड इज 48.38250, थर्ड इज देयर 70000, एंड द फोर्थ वन इज देयर, फोर्थ वन इज देयर 2.65986×10³। ओके, वी हैव टू राउंडिंग ऑफ, हेयर हमें इसको रिप्रेजेंट करना है कितने सिग्निफिकेंट तक, वी हैव टू अप टू फोर सिग्निफिकेंट तक हमें इसको एक्सप्रेस करना है, तो हमें कितने लेने हैं, फोर, 1, 2, 3, 4 अप टू हेयर वी हैव टू टेक, नेक्स्ट नंबर इज 7, इट मीन्स इट इज मोर देन 5, अगर आपका मोर देन 5 है तो क्या करेंगे, हम एक ऐड करते हैं, वी ऐड द 1 ऐड कर दीजिए, तो आवर आंसर विल बी 6.454, सो इट विल बी द आंसर इन दिस केस 1, 2, 3, 4, नेक्स्ट नंबर इज 2, इट इज लेस देन 5, ये आपका 5 से कम है, अगर 5 से कम है देन क्या करते हैं, लीव इट, नो चेंज, सो आवर आंसर विल बी 48.38, ओके, हियर वी हैव टू रिप्रेजेंट अप टू द हाउ मेनी सिग्निफिकेंट, कितने सिग्निफिकेंट तक करना है, वी हैव टू एक्सप्रेस 4 सिग्निफिकेंट तक हमको करना है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 7.000, देयर हेयर विल बी 30×10⁴, 1, 2, 3, 4 हो गया, तो 7.00, हाउ मेनी सिग्निफिकेंट, 1, 2, 3 and 4 इज देयर इन दिस केस, देखिए 1, 2, 3, 4, नेक्स्ट नंबर इज, नेक्स्ट नंबर आपका क्या है, 8 है, इट मीन्स इट इज मोर देन 5, ये आपका 5 से ज्यादा है, इट मीन्स हमें क्या करना पड़ेगा, वी हैव टू ऐड 1, तो इसमें क्या करना पड़ेगा, हमें प्लस 1 ऐड करना पड़ेगा, तो 9 and 1 क्या हुआ आपका, 10, 0, ठीक है, 10 का क्या आया, 0, और ये आपका 1 आगे चला जाएगा, तो यहाँ क्या आएगा, 6, ये आपका 6, ये पड़ा रहेगा, एंड इट विल बी, व्हाट विल बी द वैल्यू, 2.600×10⁴ विल बी देयर, ओके, एंड द लास्ट क्वेश्चन इज देयर, लास्ट क्वेश्चन आई एम एक्सप्रेसिंग, व्हाट विल द थर्ड क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, एक्सप्रेस 45000 इन साइंटिफिक नोटेशन, इन साइंटिफिक नोटेशन, इन साइंटिफिक नोटेशन, ओके, अप टू फर्स्ट क्वेश्चन, अप टू 2 सिग्निफिकेंट फिगर, एंड सेकेंड वन इज 4 सिग्निफिकेंट फिगर, ओके, वी हैव टू एक्सप्रेस अप टू 2 सिग्निफिकेंट और अप टू 4 सिग्निफिकेंट, वी हैव टू एक्सप्रेस इट, ओके, तो 2 सिग्निफिकेंट और 4 सिग्निफिकेंट के लिए हमें एक्सप्रेस करना है, तो हाउ वी कैन रिप्रेजेंट, 2 के लिए कैसे होगा, 4.5 ध्यान रखना है, नेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा, 10⁴, हाउ मेनी सिग्निफिकेंट, 1 and 2, इसको भी एक्सप्रेस करना है, सेकेंड हमें कहाँ तक करना है, 4 सिग्निफिकेंट, 4 के लिए क्या होगा, 4.5 एंड 500×10⁴, सो दीज आर ऑल अबाउट आवर सिग्निफिकेंट फिगर्स।